Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Hare
Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Rama, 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 Hare, Hare, Hare. Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Hare
Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama.
Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Shri Hari Nama Sankirtan Ke Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Mudiraye Krishnaya Vasudevaya Devaki Nandanaya cha Nanda Gopa Kumaraya Govindaya Namo Namaha Om Ajnanati Mirandhasya Jnananjana Shilakaya Chakshurum Nilitam Yena Tasmai Shri Gurave Nama Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya De Satarine He Krishna Karuna Sindhu Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namastute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Brinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Mukam karoti vachalam pangum langhayate girim yat kripa tamaham bande shri guru dinatarinam shri paramananda madhavam shri chaitanyamishwaram Hare Krishna to कल हम गिरिराज महाराज की परिक्रमा में धीरे-धीरे चलते हुए अब अभी जाएंगे आज इस समय गिरिराज महाराज की परिक्रमा करने जाएंगे तो देखेंगे एक
एक सड़क गिरिराज महाराज को दो भाग में विभक्त करता है। उस सड़क के किनारे गिरिराज स्वीट भी है जिससे हम सोन पापड़ी खाए थे, शायद अब याद आ जाएगा। सड़क तो याद नहीं पर गिरिराज जी का सोन पापड़ी तो याद है। और वो सड़क सीधा आगे चला जाता है गोवर्धन नगरी, गोवर्धन टाउन में। तो ये जो सड़क है ये गिरिराज महाराज को अभी दो भाग में विभक्त कर रहा है। यही सड़क पहले दान घाटी हुआ करता था, पतला सा गली था। और धीरे धीरे गोवर्धन गिरिराज महाराज जब घटने लगे ये बहुत बड़ा रास्ता बन गया और वो सड़क अभी बन गया। तो वही दान घाटी है जो हम बताते हैं कि पतला सा गली है, तो वो अभी बड़ा होके सड़क बन गया। और गिरिराज महाराज का अभी जो परिक्रमा है दो भाग में विभक्त हो गया, एक बड़ी परिक्रमा जो अभी हम करने वाले हैं और फिर से हम घूम के इसी सड़क में आने वाले हैं, और फिर एक छोटी परिक्रमा जिसमें राधा कुंड कुसुम सरोवर श्याम कुंड का दर्शन आएगा और उद्धव कुंड का दर्शन आएगा। अभी हम इस ओर गिरिराज जी के इस ओर घूम रहे हैं, ऐसे सड़क है, हम इस ओर घूम रहे हैं। इधर मानसी गंगा है, मानसी गंगा छोटी परिक्रमा में आती है, मुखारबिंद छोटी परिक्रमा में आती है। मानसी गंगा से हम दान घाटी का जो सड़क है उसको पार करके हम बड़ी परिक्रमा अभी ले रहे हैं। बड़ी परिक्रमा करके फिर से ये सड़क पकड़ के फिर से छोटी परिक्रमा करके घूम के फिर मानसी गंगा मुखारविंद में हम पहुंचेंगे। तो ये गोवर्धन परिक्रमा गिरिराज परिक्रमा की पूरा परिक्रमा का विश्लेषण मैं करके दिया। तो इस तरह गिरिराज महाराज जो बड़ी परिक्रमा है उसमें हम आगे बढ़ते हैं। तो पहले दान निवर्तन कुंड आता है जिसका कथा हमने कल सुना था कि हम दान निवर्तन कुंड के बारे में कथा सुन रहे थे कि किस तरह भगवान को गोपी लोगों ने बोला निवर्तन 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 आएंगे हम सिखाएंगे हम दिखाएंगे हम। वो तो कल दिखा लिया, अब कल क्लास में थे। हाँ तो आएंगे और हम दिखा देंगे आपको, और गोपी लोग ने दिखा भी दिया सबको, बांध बांध के कर दिया। तो वही दान निवर्तन कुंड का लीला है। और आगे बढ़ेंगे दान निवर्तन कुंड से, मानसी गंगा से दान निवर्तन कुंड पकड़ लीजिए 1 किलोमीटर के आसपास होगा। पूरा गोवर्धन परिक्रमा 21 किलोमीटर का रास्ता है। अभी तो 21 किलोमीटर ऐसे कहा जाता है, सनातन गोस्वामी के समय वो 30-35-40 किलोमीटर हुआ करता था। और सनातन गोस्वामी वृद्ध अवस्था में हर दिन गोवर्धन गिरिराज महाराज की परिक्रमा करते थे, मानसिक नहीं। सनातन गोस्वामी चल चल के हर दिन गिरिराज महाराज का बड़ी परिक्रमा पूरा कंप्लीट करते थे। तो सनातन गोस्वामी का, क्योंकि हमने तो सुना था सनातन गोस्वामी चकलेश्वर महादेव के पास भजन कुटीर अपना बनाए थे, तो हर दिन बड़ा परिक्रमा लगाते थे। तो सनातन गोस्वामी अपने वृद्ध अवस्था में इतना बड़ा परिक्रमा लगाते थे तो सनातन गोस्वामी तो अति आनंद में थे, पर भगवान को बहुत कष्ट हो रहा था। और भगवान सनातन गोस्वामी को एक दिन आके दर्शन दिए गिरिराज गोवर्धन के पास, और सपने में आए थे भगवान। फिर सनातन गोस्वामी चकित होके जब उड़ गए तो देखे कृष्ण भगवान, सनातन गोस्वामी दंडवत किए और भगवान निवेदन करने लग गए सनातन गोस्वामी को कि आप और गिरिराज परिक्रमा हर दिन मत कीजिए, मेरे को बहुत कष्ट हो रहा है कि आप गिरिराज महाराज की परिक्रमा हर दिन मत कीजिए, आप वृद्ध हो गए हैं, कैसे होगा ना अगर कृष्ण हमको आके ऐसे रिक्वेस्ट करेंगे, और 16 माला मत कीजिए, आप वृद्ध हो गए हैं, 16 माला मत कीजिए, कितना अच्छा होगा अगर कृष्ण आके बोलेंगे कि आप 16 माला और मत कीजिए। तो उसी तरह कृष्ण सनातन गोस्वामी के भक्ति से इतना प्रभावित हो गए थे तो सनातन गोस्वामी को आके अनुरोध किए कि आप और गिरिराज महाराज की परिक्रमा मत कीजिए, आप वृद्ध हो गए, मेरे को बहुत कष्ट हो रहा है आप अगर हर दिन ऐसे परिक्रमा करेंगे। और कृष्ण
जिस गिरिराज शिला के ऊपर खड़े थे, कृष्ण अपना पैर दबाए तो गिरिराज शिला पतले हो गए और सॉफ्ट हो गए और कृष्ण का चरण चिन्ह गिरिराज महाराज की शिला के ऊपर पड़ गया। और कृष्ण एक छोटे बछड़े के साथ खड़े थे तो बछड़े का भी चिन्ह पड़ गया। और कृष्ण अपना छड़ी लेके खड़े थे तो छड़ी का भी चिन्ह आ गया। ये अगर छवि हमको मिलेगा तो बहुत अच्छा है। तो कृष्ण ऐसे खड़े हो गए एक छोटे बछड़े के साथ और एक छड़ी पकड़े हुए सनातन गोस्वामी के सामने। और वो छड़ी और वो बछड़े का खूर का निशान और कृष्ण का चरण चिन्ह से वो गिरिराज महाराज गिरिराज शिला सुसज्जित हो गया। और भगवान उस गिरिराज शिला को सनातन गोस्वामी को प्रदान किए और बोले, इस शिला को हर दिन 3 बार 4 बार परिक्रमा लगाइए, पूरा गिरिराज महाराज की परिक्रमा लगाने के समान हो जाएगा। तो आज भी वो गिरिराज शिला राधा दामोदर मंदिर में अवस्थित अवस्थान कर रहे हैं, पूजा पा रहे हैं। इसलिए राधा दामोदर मंदिर हम जब ब्रज की परिक्रमा करेंगे, हम जब साउथ इंडिया जा रहे हैं, आप सब कौन साउथ इंडिया आ रहे हैं, हम साउथ इंडिया में ब्रज की परिक्रमा करेंगे, जैसे गोवर्धन की परिक्रमा हो रहा है। और ब्रज में 12 वन हैं, हर 12 वन में अलग अलग वन में भगवान ने क्या क्या अनोखा निराले लीला किए हैं उसके बारे में हम विश्लेषण और विस्तार रूप से चर्चा करेंगे साउथ इंडिया में। तो उस समय हम राधा दामोदर जी की कहानी सुनेंगे। तो राधा दामोदर मंदिर में अभी भी ये शिला पूजा पा रहे हैं, इसीलिए राधा दामोदर मंदिर का अगर 4 बार परिक्रमा लगाते हैं तो ऐसे कहा जाता है कि आप पूरा गोवर्धन गिरिराज महाराज की परिक्रमा लगा दिए। यहाँ पे कुछ कुछ भक्त बैठे हुए हैं जो ऐसे करके आ गए थे, गिरिराज महाराज की परिक्रमा समाप्त नहीं कर पाए थे। तो कलियुगवासी हैं, कलियुगवासियों के लिए सनातन गोस्वामी को तो कुछ कष्ट नहीं था, किंतु कृष्ण को पता चल गया कि कलियुग में ऐसे लोग आएंगे जो गिरिराज महाराज की 21 किलोमीटर की परिक्रमा नहीं कर पाएंगे। और हर समय मानसिक गिरिराज परिक्रमा तो हो नहीं सकता है, तो इसीलिए कृष्ण ने ऐसे आयोजन प्रबंध बना के गए हैं हम सब पतित कलियुगवासियों के लिए। उसी तरह कृष्ण के चरण चिन्ह में पदांकन करते हुए श्रील प्रभुपाद एक दिन अपने शिष्यों को बोले कि आप अगर भगवत धाम जाना है तो नित्य नियमित रूप से 64 माला हरे कृष्ण महामंत्र करना चाहिए मिनिमम। उससे ज्यादा हुआ तो बहुत ही अच्छा है, कृष्ण तो नृत्य करेंगे, पर मिनिमम 64 माला करना चाहिए। 64 माला, शिष्य लोग तो मुंह खोल के बैठ गए श्रील प्रभुपाद जी के सामने कि 64 माला, समझ रहे हैं, 64 एक माला का 16 माला 2 घंटा, 64 माला 8 घंटा, मतलब केवल अगर प्रधानमंत्री कृत लॉकडाउन जो चल रहा है महामहोत्सव उसमें ही हो सकता है। लॉकडाउन खत्म होने के बाद बहुत मुश्किल है, पर एक हमको एक दिन कोशिश तो करना चाहिए। एक दिन हम क्या करेंगे, जब घूम घूम के आधा परिक्रमा हमारा शेष हो जाएगा तो एक दिन हम 64 माला का व्रत लेंगे गिरिराज महाराज की परिक्रमा करते हुए। मैं भी एकादशी जो आ रहा है 4 तारीख को जो एकादशी आ रहा है, 4 तारीख एकादशी में मैं सबको अनुरोध करूंगा कि 64 माला का ये व्रत लीजिए और एक एक दिन देखना चाहिए कि ये 64 माला होता क्या है, आखिर करते कैसे हैं। सुबह आपको 2 बजे उठना पड़ेगा, 2 से 4 16 माला हो गया, 4 से 5:30 मंगल आरती करके, 5:30 से 7:30 और 16 माला करके, फिर थोड़ा सा ब्रेकफास्ट लेके 8:30 से 10:30 और 16 माला करके 12:30 2 बजे तक 64 माला समाप्त हो जाना चाहिए आपका। जैसे हम कभी कभी 64 माला करते हैं तो इस तरह समाप्त करते हैं। तो एक बार सारे ब्रह्मांड सारे विश्व में ये जो वायरस फैला हुआ है कष्ट उनको मिल रहा है, इस एकादशी में
हम तो करेंगे, तो जो हमारे ऑफलाइन बैठे हुए हैं उनको तो हम जबरदस्ती करवा देंगे, उनका तो उपाय नहीं है। हमारे सामने जो तीन महात्मा गांधी के बंदर बैठे हुए हैं उनको तो हम करवा देंगे। आप निर्णय कर सकते हैं 64 माला हो या 32 माला हो या जितना आपके शक्ति अनुसार, पर 64 माला करने का कोशिश कीजिए, देखेंगे कि बहुत ही लाभदायक होगा। और कोशिश कीजिए, कम खाएंगे कम पिएंगे उस दिन, खाली पानी पीजिए जूस पीजिए तो 64 माला अपने आप से हो जाएगा। और बीच बीच में हम फेसबुक व्हाट्सएप में आपको उत्साहित करते रहेंगे ताकि आपको भी उत्साह मिलेगा। अगर कोई करना चाहता है हमारे साथ तो कर सकता है। एकादशी में हमारा परिक्रमा स्थगित रहेगा उस दिन, और हम 64 माला का महामहोत्सव करेंगे। ये एक महोत्सव है। तो शिला प्रभुपाद जी बोले कि हर दिन नियमित रूप से 64 माला का महामहोत्सव करना चाहिए। तो भक्त लोग मुंह खोल के बैठ गए कि प्रभुपाद हमने बहुत गलती किया है हरे कृष्ण आंदोलन में योगदान करते हुए करने के लिए। तो शिला प्रभुपाद बोले ठीक है, मैं थोड़ा घटा देता हूँ, 32 कर लेता हूँ। तो 32 भी हजम नहीं हो रहा था, तो श्रील प्रभुपाद बोले 16 माला, और उससे एक माला भी आपको करना कम नहीं है। तो उसी तरह श्रील प्रभुपाद भी माला कम करके हमारे लिए बहुत कम कर दिए हैं। उसको अगर हम नियमित रूप से प्रेम से भगवान का नाम नहीं लेंगे तो हम किस मूर्ख किस पतित गण में गिने जाएंगे कि उसका पता ही नहीं है, लता लापता भी नहीं है क्या है। तो इसीलिए भगवान का नाम जो है तीव्रता से लेना चाहिए। तो आप आगे बढ़ेंगे, जैसे ही आगे बढ़ेंगे 2 किलोमीटर हमको चलना पड़ेगा, अनियोर ग्राम आएंगे। अनियोर ग्राम में आप जैसे ही प्रवेश करेंगे देखेंगे बहुत सारे गाय लोग, और एक ब्रजवासियों का ग्राम है और बहुत सुंदर ग्राम है अनियोर ग्राम। दान निवर्तन कुंड से 2 किलोमीटर चलते हुए आप अनियोर ग्राम में पहुंचेंगे। अनियोर ग्राम का नाम भगवान की गोवर्धन लीला से आया हुआ है। अनियोर आणी आणी ये ओडिया में भी एक वर्ड है और बंगाली में भी ये वर्ड है। ब्रज भाषा में आणी मतलब लेके आओ, आणी मतलब लेके आओ, और ओडिया में भी वो आणी बोलते हैं, आणीबा ओडिया में बोलते हैं, आणीबा मतलब लेके आओ। बंगाली में पता नहीं आणी आणीबे होता है, और ब्रज में अणी होता है, अणी अणी मतलब लेके आओ, योर मतलब और लेके आओ, अनियोर और लेके आओ, और लेके आओ, और लेके आओ। तो कथा प्रसंग ऐसे आता है, एक दिन आज जैसे सुबह हमने कक्षा सुना था, दीपावली के दिन भगवान को यशोदा माई ने बांधा था। तो क्योंकि दीपावली के अगले दिन इंद्र पूजा होता है और ब्रज में इंद्र पूजा बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता था। तो भगवान जब 7वें साल के हुए तो एक दिन दीपावली के अगले दिन एक साल जब इंद्र पूजा का सारा सामग्री आयोजन होता है, भगवान पूछे नंद महाराज को आके, बाबा आप ये क्या कर रहे हैं, इतना सारा सामग्री किसके पूजा के लिए आप ले रहे हैं। ऐसे कहा जाता है कि जो आत्मीय सज्जन होते हैं उनसे कुछ छुपाया नहीं जाता है। आपको पता होगा कि जो क्लोज रिलेटिव होते हैं पति पत्नी के बीच में कुछ भी सीक्रेट नहीं रहना चाहिए। ये तो मतलब कलयुग में क्या होता है पता नहीं, बट ऐसे कहा जाता है कि आत्मीय सज्जन के बीच में कभी भी कुछ छुपाया नहीं जाता है। और आप ये पूजा का आयोजन कर रहे हैं, इतना बड़ा पूजा का आयोजन कर रहे हैं, और आप मेरे को बताए नहीं कि किसका पूजा हो रहा है, कहाँ पे पूजा हो रहा है, और क्यों ये पूजा हो रहा है, और किसके लिए ये पूजा हो रहा है। तो नंद महाराज बताने लग गए कान्हा को, कान्हा तू तो अभी छोटा है, पर हम सब वैश्य जाति के हैं, और वैश्य जाति का है कृषि गोरक्षा और वाणिज्य। हम कृषि करते हैं, वी आर फार्मर्स,
और फार्मर्स फॉर फार्मर्स, उस समय तो प्रधानमंत्री किसान योजना नहीं था, तो किसान लोगों के लिए, वैश्य लोगों के लिए कृषि जो करते हैं, बारिश बहुत महत्वपूर्ण होता है। एक पर्याप्त मात्रा में बारिश होना चाहिए और सही सटीक समय में भी बारिश होना चाहिए। गलत समय में और अगर पर्याप्त से ज्यादा अगर बारिश हो गया, पर्याप्त से कम अगर बारिश हो गया, हमारा फसल नष्ट हो जाएगा। अगर फसल नष्ट हो जाएगा हम खाएंगे क्या और किसके साथ हम वाणिज्य करेंगे? और इस सब को अच्छे से परिचालन करने के लिए नारायण जी ने इंद्र को स्थापित किया है। और इसीलिए हर साल एक बार हम इंद्र के लिए ये पूजा करते हैं, ताकि हमको पर्याप्त मात्रा में सटीक समय में हर हर साल वृष्टि हो। और जब बारिश होता है, उस बारिश से बहुत अच्छे अच्छे घास उगते हैं, उस घास को खा के हमारे गाय लोग दूध देते हैं, और इससे हम इंद्रदेव को अपना कृतज्ञता ज्ञापन करते हैं ये पूजा करके। तो कृष्ण चकित हो गए, बोले बाबा मैंने तो सुना था कर्म ही पूजा है, कर्म करने से ही सब कुछ मिलता है, और मैंने सुना था कि जितना आप अच्छे से कर्म करेंगे तो सारे देवता लोग तो भी तीन गुण के अधीन हैं। आप अगर अच्छा कर्म करेंगे बाबा तो देवता लोगों को अच्छा फल देना पड़ेगा, और आप अगर बुरा कर्म करेंगे बाबा, कौन देवता आपको अच्छा फल दे सकता है? बाबा दे सकते हैं क्या? तो नंद महाराज बोले नहीं, मैं अगर बुरा फल करूंगा, बुरा कर्म करूंगा, मेरे को बुरा फल मिलेगा। तो अगर बुरा कर्म करने से बुरा फल मिलेगा और उस बुरा फल को अच्छा फल करने के लिए देवताओं के पास शक्ति नहीं है, तो अच्छा फल कर्म करने से अच्छा फल मिलेगा और उस अच्छा फल को बुरा करने के लिए भी देवताओं का शक्ति नहीं है। नंद महाराज बोले मेरा बेटा तो छोटा दिखता है बट बहुत होशियार होनहार हो गया है। तो नंद महाराज, कृष्ण का एक गुण होता है, वो है बाक चतुरी, मतलब ऐसे प्रेम से चढ़ा के घुमा के घूम मक्खन लगा के, इसलिए मक्खन चोरी करते थे और मक्खन खाते थे, और मक्खन खाने खाते समय उनका जो बाक भी आता था वो पूरा फिसलदायक बाक होता था, कोई भी फिसल जाएगा उनके बाक से, मक्खन खाएंगे तो फिसल जाएगा ना। तो कृष्ण इतना सुंदर मधुर से बताए और इतना तर्क के साथ बताए कि नंद बाबा बोले बेटा तुमने मेरी आंखें खोल दी पूरा बॉलीवुड स्टाइल में। तो नंद महाराज पूछे कृष्ण कान्हा क्या करना चाहिए हमको? तो कान्हा बोले कि बाबा आपको लग रहा है ये इंद्र के वजह से हमारा सब कृषि गोरक्षा वाणिज्य चल रहा है? मैं इसका सहमत नहीं हूं बाबा, हमारा सब कृषि, हमारा सब गोरक्षा, हमारा सारा वाणिज्य गिरिराज महाराज गोवर्धन से निर्भर है। जो लोग गिरिराज महाराज की, तो गिरिराज महाराज से निर्भर करता है। गिरिराज महाराज इतने सुकोमल घास देते हैं जिसको खा के हमारे गो माता सुष्ट पृष्ट होके इतना अच्छा दूध देते हैं, क्या इंद्र आके घास देता है? बाबा बोले नहीं, गिरिराज महाराज में एक साथ बहुत सारे मोती रत्न मिलते हैं, उस रत्न को हम वाणिज्य करके कितने सारे धन कमा सकते हैं, क्या इंद्र वो देता है? नंद महाराज बोले नहीं नहीं कान्हा। और गिरिराज महाराज की जितने सारे झरना है उनसे पानी निकलता है और उस पानी को उपहार की तरह इस्तेमाल करके हम सारा कृषि कार्य करते हैं, क्या वो पानी इंद्र देता है? बाबा बोले नहीं। तो कान्हा बताओ क्या हमको करना है? आपकी प्रसन्नता, आपकी आनंद में ही हमारा आनंद है, आप जो बोलेंगे मैं करूंगा। सो कृष्ण बताए कि बाबा
आप इंद्र के पूजा के लिए जो भी सामग्री है उस सारा सामग्री इकट्ठा कीजिए और चलिए हम गिरिराज गोवर्धन के पास। गिरिराज महाराज ही हमारे लिए इंद्र है और गिरिराज महाराज को ही हमको सेवा करना चाहिए और गिरिराज महाराज को ये सब चढ़ावा कीजिए और भी बनाइए और सब गिरिराज महाराज को चढ़ा के सारे विप्रजन को ब्राह्मणों को प्रसाद दीजिए और सारे कुत्ते जितने सारे लोग हैं ब्रज के सबको सारे कुत्तों सहित प्रसाद दीजिए पर इंद्र को प्रसाद मत दीजिए। कुत्तों को भी प्रसाद, भागवत में आता है कुत्तों का वर्णन है, कुत्तों को भी प्रसाद दीजिए पर इंद्र को भोग मत लगाइए। समझ रहे हैं? तो नंद महाराज उनका जीवन का एक ही लक्ष्य था कि कृष्ण की सारी इच्छाएं को पूर्ति करना और कृष्ण के आनंद से ही नंद महाराज और यशोदा माई का आनंद था। और तुरंत नंद महाराज ने ऐलान किया, सारे नंद महाराज और सारे ब्रज गोपा गोपी लोग सारे इकट्ठा हो गए, सारे जितने सामग्री बनाए थे सब दान घाटी दान निवर्तन कुंड के सामने परिवेशन कर लिए और दान निवर्तन कुंड से परिवेशन करते हुए करते हुए करते हुए लगाते हुए लगाना पड़ेगा ना ऐसे लगाते हुए लगाते हुए लगाते हुए बहुत 1 किलोमीटर तक प्रसाद पहुंच गया। और जब 1 किलोमीटर तक पहुंच गया तो भगवान गिरिराज महाराज को मंत्र उच्चारण करके भोग निवेदन किए क्योंकि बाकियों को तो कुछ पता ही नहीं था कि पहली बार वो देख रहे हैं कि गिरिराज को कुछ अर्पण हो रहा है। वो तो इंद्र पूजा किए हैं, सूर्य पूजा किए हैं ब्राह्मण लोग और ब्रह्मा का तो पूजा नहीं होता है, शिव जी का पूजा किए हैं, कात्यायनी का पूजा किए हैं, पर कोई भी ब्रज में जो विप्र लोग थे ब्राह्मण लोग थे पुजारी लोग थे वो तो कभी गोवर्धन पूजा क्या कर रहे हैं मंत्र क्या उच्चारण है पता ही नहीं। तो कृष्ण स्वयं मंत्र उच्चारण किए और बाकियों को बोले ये मंत्र उच्चारण करने के लिए और स्वयं कृष्ण मंत्र उच्चारण किए और बाकी सारे ब्रजवासियों को विश्वास जगाने के लिए कि गिरिराज महाराज आके उनका चढ़ावा ग्रहण कर रहे हैं कृष्ण स्वयं गिरिराज महाराज के अंदर प्रवेश करके चिल्लाने लग गए आनियोर आनियोर बोलो जब कृष्ण ऐसे चिल्लाने लग गए गिरिराज महाराज चिल्लाने लग गए तो कृष्ण जो बाहर खड़े हैं कृष्ण विस्तार करके अंदर भी घुस गए थे और जो बाहर खड़े बाबा बाबा देखिए बाबा देखिए बाबा गिरिराज महाराज आपकी नेवता से कितने प्रसन्न होके आनी और बोले और दीजिए। नंद महाराज का तो पूरा स्टॉक खाली हो गया था और फिर तो नंद महाराज फिर यशोदा महारानी को बोल के गोपियों को बोल के फिर चढ़ावा बनाने लग गए। सारा चढ़ावा फिर लगा और 1 किलोमीटर दूर अनियोर वो और 1 किलोमीटर दूर तक चला गया। फिर भगवान भोग लगाए फिर गिरिराज महाराज चित्कार करने लग गए अनियोर अनियोर जोर जोर से चित्कार करने लग गए। तो नंद महाराज बोले काना इंद्र तो अच्छे थे कभी अनियोर नहीं बोले थे ये गिरिराज महाराज अनियोर बोले और हमारा पूरा साल भर का स्टॉक हमने लगा दिया और कुछ घर में नहीं है। तो नंद बाबा का जो व्यथा समझते हुए कि उनके पास और कुछ नहीं है कृष्ण क्या किए होंगे सोचिए। एक तुलसी का पत्ता लेके गिरिराज महाराज के सामने रख दिए और जैसे ही एक तुलसी का पत्ता भगवान ने गिरिराज महाराज को निवेदन किया गिरिराज महाराज सेड आई एम सैटिस्फाइड। वो ब्रज में क्या बोले होंगे पता नहीं वो रिसर्च करना पड़ेगा ये वृंदावन गोलोक जब जाएंगे ये इंफॉर्मेशन मिलेगा। जितना इंफॉर्मेशन डाउनलोड हो पाया है उतना हम बता रहे हैं। तो
तब गिरिराज महाराज बोले, आई एम सैटिस्फाइड। और सबके आंखों के सामने सारा प्रसाद गायब हो गया। तो नंद महाराज बोले, अरे प्रसाद वितरण करना था, सब गायब हो गया। और कृष्ण उत्साह से नृत्य करने लग गए, बाबा बाबा देखिए हमारे आंखों के सामने गिरिराज महाराज ने पूरा भोग आपका निवेदन कर लिया। और फिर से गिरिराज महाराज वापस कर दिए प्रसाद। और कृष्ण बहुत बड़ा त्योहार का आयोजन किए और सारे ब्रजवासियों को बोले कि आप सब अभी अपना, क्योंकि वो तो गोकुल से आए थे, नंदगांव से आए थे गोवर्धन बैलगाड़ी में ही, सब लद लद के तो सारे ब्रज गोपी लोग अच्छे से पूरा सज धज के, सारे ब्रजवासी गोपी लोग बैलगाड़ी में बैठ गए, गोपा लोग सामने खड़े हो गए और सारे ब्रजवासी गोवर्धन की परिक्रमा किए। तो इस तरह पहली बार इस ब्रह्मांड में गिरिराज परिक्रमा का महोत्सव का शुभारंभ हुआ। बोलो जय गिरिराज महाराज के, गिरिराज परिक्रमा महामहोत्सव के। तो इस तरह जब परिक्रमा समाप्त हो गया तो भूख लगेगा, तो सारे ब्रजवासियों को प्रसाद खिलाए, सारे बंदरों को प्रसाद खिलाए, सारे गायों को प्रसाद खिलाए, सारे बछड़ों को प्रसाद खिलाए, सारे कुत्तों को प्रसाद खिलाए, बिल्लियों को प्रसाद खिलाए, कीड़ों को प्रसाद खिलाए, मच्छरों को प्रसाद खिलाए, पर इंद्र को प्रसाद नहीं खिलाया। और ये दिवाली के अगले दिन, दिवाली अमावस्या होता है, अगले दिन प्रतिपदा होता है। आपको पता है किस तरह महीना चलता है? प्रतिपदा होता है, प्रतिपदा के दिन गो पूजा हुआ, गोवर्धन पूजा हुआ, फिर नेक्स्ट दिन आता है द्वितीया, भाई द्वितीया, भाई दूज। और भाई दूज ये वृंदावन ब्रज से चला आ रहा है। ब्रज में भाई दूज ब्रजवासी लोग यमुना देवी और यमराज जी का रक्षा बंधन करते हुए पालन करते हैं। यमुना किनारे जाते हैं और यमराज और यमुना देवी का रक्षा बंधन करते हैं और यमुना देवी के बारे में बहुत गाना गाते हैं, बहुत गाना गाते हैं, बहुत गाना गाते हैं। तो उस दिन भाई दूज था, उस दिन भी इंद्र सोचे कि ठीक है, इस दिन मिला नहीं, नेक्स्ट दिन मिलेगा। नेक्स्ट दिन भी ब्रजवासी अपना मूड में पूरा उत्सव करने लगे। तृतीय दिन, तृतीया के दिन इंद्र बारिश स्टार्ट किए और इंद्र इतना गुस्सा हो गए थे। एक्चुअली भगवान इंद्र के हृदय में अहंकार देखे थे। जब भी हमको कुछ विजय प्राप्त होता है, हमको कुछ चीजें मिल जाता है, उस चीजों को अगर हम भगवान के सेवाओं सेवा में लगाएंगे तब वो चीजें हमको, वो विजय, वो चीजें, वो सामग्री हमको नम्र बनाएगा। जब हमको कुछ चीजें प्राप्त होते हैं, वस्तुएं प्राप्त होते हैं, जीवन में यश प्राप्त होता है, सामग्रियां प्राप्त होती हैं, ज्ञान प्राप्त होता है, तो ये चीजों को अगर हम अपने इंद्रिय भोग के लिए, इंद्रिय तृप्ति के लिए लगाएंगे, उससे अहंकार पैदा होगा। जितना हम सामग्री भगवान के सेवा में लगाएंगे उतना हम नम्र बनेंगे। और जितना हमारे पास जो भगवान दिया हुआ सामग्री है, धन है, दौलत है, जन है, हमारा विद्या है, जितना हम अपने इंद्रिय सुख के लिए लगाएंगे उससे अहंकार पैदा होगा। इंद्र अपना सारा धन, अपना सारा सामग्री, अपना सारा यश अपना इंद्रिय तृप्ति के लिए लगा रहे थे और उससे उनका अहंकार बढ़ रहा था, बढ़ रहा था, बढ़ रहा था। और बढ़ बढ़ के जब एक चरम सीमा में पहुंचा, भगवान सोचे अभी इंद्र को सबक सिखाना पड़ेगा। भगवान हमारे सबके रक्षक हैं,
भगवान केवल हमको कोरोना वायरस से रक्षा नहीं करेंगे, भगवान हमको सिर्फ व्याधि से रक्षा नहीं करते हैं, भगवान का सबसे बड़ा रक्षा है हमारा चेतना को रक्षा करना। किससे रक्षा करना? काम, क्रोध, लोभ, मद, माश्चर्य, अहंकार, ये सब चीजों से रक्षा करना भगवान अपना कर्तव्य समझते हैं, क्योंकि ये सारा चीज हमको भगवान से दूर लेके चला जाता है। काम हमको भगवान से दूर लेके चला जाता है, क्रोध हमको भगवान से दूर लेके चला जाता है। जब व्यक्ति अहंकार से चुरमुर हो जाता, अहंकार से बसीभूत हो जाता है, तो वो अंधा होके भगवान से दूर चला जाता है। और भगवान का हर वक्त कोशिश रहता है कि भक्तों को ये सारे छह अनर्थों से बचाएं। ये भगवान का कृपा है, भगवान अपना असीम कृपा इंद्र को बरसाने के लिए। इंद्र तो सारा दुनिया को पानी बरस रहा था, पर इंद्र के हृदय में अहंकार की बारिश हो रहा था, और उस अहंकार की बारिश को रोक के भगवान अपना कृपा का वारिस करने के लिए इंद्र को, इंद्र का पूजा को ब्रज में बंद करवा दिया। तो इंद्र दो दिन अपेक्षा किए और तृतीय दिन इंद्र संवर्तक बादलों को बुलाए। संवर्तक बादल, जब प्रलय होता है, युग खत्म हो जाता है, तब बुलाया जाता है। संवर्तक जब बादल आते हैं तो मानो एक बड़ा बड़ा पिलर स्तंभ की तरह पानी गरजते हैं, पानी गिरते हैं, स्तंभ, एक एक वाटर ड्रॉप, रेन ड्रॉप लुक्स लाइक वन पिलर। संवर्तक, ये संवर्तक बारिश है, ये प्रलय के समय आता है। तो इंद्र इतना गुस्सा हो गए, संवर्तक को बुलाए और बोलने लगे, चित्कार करके, कौन है ये छोटा बालक, मूर्ख, नादान, देखिए अहंकारी, और सारे ब्रजवासियों को अपने मूर्खता से ये फंसा दिया है। अब उनको पता चलेगा किससे पंगा ले रहे हैं। तो हमारा हृदय का जो चेतना होता है, वही चेतना हम दूसरों में देखते हैं। हमारे हृदय में अगर अहंकार है तो हम दूसरों में अहंकार देखेंगे। हमारे हृदय में अगर काम वासना है तो हम सब जगह काम वासना देखेंगे। हमारे हृदय में अगर काम वासना है तो हम रास्ते में जाते हुए कोई भी लड़का लड़की को सोचेंगे कि ये कामुक और के अवस्था में जा रहे हैं, पर वो भाई बहन भी हो सकते हैं। पर क्योंकि हमारे हृदय में काम वासना है, हम सब चीज को काम की तरह देखते हैं। और क्योंकि हमारे हृदय में काम वासना है, इसलिए हम राधा कृष्ण का दिव्य मिलन और दिव्य लीलाओं को भी काम के वश में हुए बताते हैं और बोलते हैं कि राधा रानी और कृष्ण भी कामुक हैं। तो इस तरह इंद्र चित्कार करने लग गया और संवर्तक बादलों को भेज दिया, और संवर्तक बादल जब गरजने लग गए, सारे गोप बालक रो रो के भगवान के शरण में आए। तो और भगवान इंद्र को सबक सिखा सकते थे तुरंत इंद्र के साथ युद्ध करवा के, पर भगवान चाहते थे कि इंद्र का अहंकार पूरा ऐसा चूरमार हो। भगवान ने कोई अस्त्र नहीं उठाया, भगवान सारे ब्रजवासियों को बोले कि गिरिराज महाराज का जो उपासना किया है उसको भला इंद्र क्या कर सकता है, इसीलिए हमने गिरिराज महाराज की परिक्रमा चालू किया है। क्योंकि अगर गिरिराज महाराज का उपासना करके इंद्र के कोप से कोई बोल बच सकता है, तो हम अगर गिरिराज महाराज का उपासना और परिक्रमा कर रहे हैं कोरोना वायरस के कोप से, तो बच ही सकते हैं।
जय गिरिराज महाराज की। तो गिरिराज महाराज हमको बचाएंगे, कृष्ण बताएं। और तुरंत चले गए गिरिराज महाराज के पास, और जैसे एक हाथी मशरूम को क्या बोलते हैं हिंदी में, छाता मशरूम, एक हाथी मशरूम को कैसे उठाएगा बहुत आसानी से। तो उस तरह भगवान ने दायां हाथ से नहीं, अपने बायां हाथ की छोटी सी उंगली में पूरा गिरिराज महाराज को उठा लिए और सारे ब्रजवासियों को बुला लिए, आप आ जाइए, आप आ जाइए, आप आ जाइए, गिरिराज महाराज हमको रक्षा कर रहे हैं, गिरिराज महाराज हमको रक्षा कर रहे हैं। तो सारे ब्रजवासी, सारे गाय, सारे गोपी, गोप बालक सारे अंदर प्रवेश कर लिए, और भगवान ने एक मुहान बना दिया, डैम बना दिया मिट्टी का, ताकि बाहर का जो पानी अंदर ना आए। और भगवान अपना सुदर्शन चक्र गिरिराज महाराज के ऊपर लगा दिए, ताकि बिल्कुल पानी का जो ठंडा जो हो रहा था वो भी गर्म हो जाए। ऊपर चक्र, साइड में मिट्टी, तो पूरा फुल प्रूफ भगवान ने अरेंजमेंट कर दिया। तो इंद्र देखे कि 7 दिन इंद्र मतलब तृतीया में चालू हुआ, 7 दिन गरजने के बाद संबर तक इंद्र के पास आए, बोले कि हमारा जितना शक्ति था हमारा खत्म हो गया और हमारे पास शक्ति नहीं है। इंद्र खुद आए, अपना वज्र लगाए, फिर भी इंद्र का कुछ नहीं हुआ। फिर इंद्र वापस चले गए। इंद्र अपना समस्त शक्ति, संबर तक का शक्ति व्यवहार करके गोवर्धन का एक, गिरिराज महाराज का एक पेड़ का एक पत्ता भी गिरा नहीं पाए। और फिर इंद्र वापस चले गए। तो जब इंद्र वापस चले गए, फिर से बहुत सुंदर वातावरण हो गया। भगवान ने गिरिराज महाराज को फिर से यथास्थान रख दिया, और सारे ब्रजवासी कान्हा की जय हो, कान्हा की जय हो, कान्हा की जय हो बोलने लग गए, और सारे ब्रजवासी आनंदित थे। सारे त्रिभुवन देवता लोग आनंदित थे, केवल इंद्र आनंदित नहीं थे। इंद्र का अहंकार ऐसे चुरमार हुआ था कि मानो पूरा पाउडर हो गया था। इंद्र को इतना खराब लगा कि मैं भगवान को पहचान नहीं पाया। अगर आप पढ़ेंगे, जब भगवान गर्भ में, देवकी के गर्भ में आते हैं, इंद्र खुद आते हैं प्रार्थना करने के लिए, खुद प्रार्थना करते हैं इंद्र। इंद्र का प्रार्थना है उसमें, भागवत में। वही इंद्र जब भगवान अवतरण कर रहे हैं प्रार्थना के, वही इंद्र जो ब्रह्मा जी के पास गए थे कि भगवान को बुलाइए, कंस का अत्याचार हम सहन नहीं कर पा रहे हैं, वही इंद्र जब भगवान अवतरण किए और वही भगवान जब ब्रज में लीला कर रहे हैं, वही इंद्र अहंकार के वशीभूत में आके भगवान को पहचान नहीं पाए। ये है अहंकार का शक्ति, ये है जो विष्णु माया का शक्ति। हम जब अहंकार में वशीभूत हो जाते हैं तो भगवान को पहचान नहीं पाते। दुर्योधन भगवान अपना विराट रूप दुर्योधन को भी दिखाए थे, पर दुर्योधन भगवान को पहचान नहीं पाया और बोलने लग गए, ये मायावी पुरुष क्या दिखा रहा है सब कुछ, ऐसे बोलने लग गए। तो अहंकार के अंध से अंधे इंद्र को भगवान दिखाई नहीं दिए। उसी तरह हमारी ये ब्रह्मांड में भगवान, विश्व में भगवान विराजमान है, कण कण में भगवान है, पर कलयुग के नास्तिक लोग, वैज्ञानिक लोग बोलते हैं भगवान कहाँ है, कोथाए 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 भगवान तुम्हारा।
स्वामी जी आप तो अपना जीवन बर्बाद कर दिए, इतने पढ़े लिखे होके आप भगवान के ऊपर विश्वास करते हैं। कुछ दिन पहले मेरे एक स्कूल की फ्रेंड, वो कहां से मेरे को मेरा नंबर उनको मिला पता नहीं, वो मेरे को व्हाट्सएप करती है कि आई हर्ड यू बिकेम लाइक दिस। आई सेड हाँ आई बिकेम लाइक दिस, आई एम वेरी नाइस गुड दिस दैट एंड ऑल द मोस्ट अप्रिशिएट किए, प्रशंसा किए। फिर अंत में वो लिखते हैं डू यू बिलीव इन गॉड। तो आई सेड आई जस्ट डोंट बिलीव इन गॉड, आई हैव गिवन माय लाइफ फॉर गॉड। तो कलयुग के नालायक मूर्ख नास्तिक लोग सोचते हैं भगवान जो कण कण में विराजमान है, अहंकार के बसभूत होके अंधे होके उनको कण कण में विराजमान होते भगवान दिखाई नहीं देते हैं। इसलिए भगवान कोरोना को भेजते हैं अपना शक्ति का प्रदर्शन करने के लिए। जिस तरह कृष्ण गिरिराज महाराज को उठाए तब जैसे कुछ कुछ कलयुग में बाबा लोग साधु लोग बताते हैं कि हम भगवान हैं, और बहुत सारे लोग रासलीला भी करते हैं छोटा बड़ा तरीके से अपना, किसी का आठ भगवान तो 16-1 करोड़ गोपियों के साथ रासलीला करते थे, पर कलयुग के जो बाबा लोग भगवान अपने आप को मानते हैं कोई 8 लोगों के साथ रासलीला करता है, कोई 16, कोई 12, कोई 1-2, सब अपना अपना यथाशक्ति अनुसार अपना रासलीला करते हैं। श्रील प्रभुपाद उसको रासकर लीला करके सम्मानित किए हैं, बहुत सम्मान दिए हैं श्रील प्रभुपाद। और श्रील प्रभुपाद उन बाबाओं को बोलते थे कि इन बाबा लोग रासलीला करने में अति रोमांचक तरीके से रासलीला करते हैं, अति उल्लसित होकर रासलीला करते हैं, पर इनको मैं ये प्रश्न पूछता हूं कि भगवान ने ब्रज लीला में 8वें साल में रासलीला किया पर 7वें साल में गिरिराज गोवर्धन को उठाया था, तो ये अगर एक टेबल को उठा के 7 दिन, गिरिराज को तो छोड़ दीजिए, एक टेबल को अगर 7 दिन उठा के रख दिए तो ये रासलीला के काबिल हैं, नहीं तो इनका लीला केवल रासकल लीला है। तो इस तरह हम जब अहंकार के वश में आ जाते हैं, काम के वश में आ जाते हैं, भगवान को साधारण मनुष्य समझ लेते हैं या फिर साधारण मनुष्य को भगवान समझ लेते हैं। When we come under the clutches of ego, lust, pride, all these negative things of the heart, either we consider humans, ordinary humans as God, or we consider God as ordinary human beings. So Indra, वो खुद एक साधारण सी देवता थे और अपने आप को भगवान मान लिए, और भगवान को साधारण सा बहुत छोटा सा बालक समझ लिए। फिर इंद्र जब उनको पता चला कि कितना बड़ा गलती कर लिए, जो ब्रजवासी भगवान के सबसे प्रिय भक्त हैं उनके ऊपर ही हमला कर लिए, उनको मारने का कोशिश किए, कितना बड़ा अपराध सोचिए इंद्र ने किया। फिर इंद्र जब भी हमको ये हमको इंद्र से शिक्षा प्राप्त करना चाहिए, भूल तो सबको ही करते हैं पर भूल को स्वीकार करना साहसी व्यक्ति का कहलाता है। Only a courageous person, he has the courage to accept his mistakes. इंद्र ने इतना बड़ा भूल किया पर इंद्र एक्सक्यूज नहीं मारे, ओ सॉरी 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 मैं पहचानने में थोड़ा गलती कर लिया था, सॉरी ओ ऐसे ऐसे ऐसे, इंद्र हृदय पूर्वक अपना भूल को स्वीकार किए, अपना अपराध को स्वीकार किए। ये साहसी व्यक्ति का लक्षण होता है, ये भक्त का लक्षण होता है। भक्त और अभक्त में ये अंतर होता है कि भक्त भी कभी कभी गलतियां करते हैं और अभक्त भी गलतियां करते हैं, पर जो भक्त होते हैं
वो जैसे ही गलती कर लेते हैं तुरंत अपना गलती मान लेते हैं और गलती को सुधारने का उपाय गुरु वर्गों से जाके चर्चा करते हैं। तो इंद्र तुरंत चले गए अपना अमरावती छोड़ के बृहस्पति उनके गुरुदेव के पास। गुरुदेव को बहुत अनुनय विनय किए कि आप मेरे को उपाय बताइए कि किस तरह मैं अपराध का सुधार कर सकाऊं। बृहस्पति बोले आपने जो अपराध किए और मेरा ज्ञान के बाहर कर दिया, मेरे को खुद समझ में नहीं आ रहा है कि इसका क्या निवारण है। फिर इंद्र बृहस्पति इंद्र को ब्रह्मा जी के पास जाने के लिए बोले और ब्रह्मा जी सुन के इंद्र के ऊपर इतना अतीव गुस्सा हो गए, क्रोधित हो गए कि इंद्र तुमने मेरे साथ ही गया था प्रार्थना करने के लिए और भगवान को बुलाया और किस मुख से तुमने ऐसे काम किया। हम दोनों एक साथ गए थे भगवान को आह्वान करने के लिए खीर सागर से, फिर भगवान आविर्भूत हुए देवकी के गर्भ में और जब देवकी के गर्भ में आविर्भूत हुए हम दोनों प्रार्थना करने गए और तुम नालायक कैसे ऐसे हो गया। फिर ब्रह्मा जी इंद्र को हाँ तो उसके बाद तो कैसे ऐसे तुम मोहित हो गया। तो अभी आपको सुरभि जी के पास जाना पड़ेगा और समझ रहे हैं सारे देवताओं का 33 करोड़ देवताओं का मालिक और वो देवता लोग सब इट्स नॉट लाइक ए कंपनी हैविंग 33 करोड़ एम्प्लॉयज। देवता एम्प्लॉय की तरह नहीं, शूद्र नहीं है, दिस डेमिगॉड्स, ये जो देवता है 33 करोड़ देवता, दे एक्सट्रीमली पावरफुल, वन देवता, दे एक्सट्रीमली पावरफुल, और उस एक्सट्रीमली पावरफुल एक एक देवता 33 करोड़ देवताओं के स्वामी है इंद्र। ऋग वेद पूरा इंद्र के गुणगान से भरा हुआ है, पूरा ऋग वेद, और उस सारे 33 करोड़ देवताओं की स्वामी जो इंद्र जिनको ऋग वेद बहुत गुणगान करता है एक साधारण सी गाय का चरण पकड़ने आ गए और सुरभि देवी बहुत ही उनको खराब लग रहा था कि इंद्र आ गए मेरा चरण पकड़ने के लिए, क्या हो गया। तो इंद्र अपना क्षमा और अपराध के बारे में बताया और बोले कि आप चलिए, आप अगर चलेंगे कृष्ण मेरे को क्षमा कर देंगे क्योंकि कृष्ण आपको बहुत प्रेम करते हैं। गायों को कृष्ण बहुत प्रेम करते हैं, गायों से कृष्ण का बहुत लगाव है। अगर आप सारे गायों के तरफ से कृष्ण का अनुरोध करेंगे मेरे को क्षमा करने के लिए तो कृष्ण जरूर क्षमा कर देंगे। तो सारे देवताओं के स्वामी एक गाय का शरण लिए। तो गो माता का सेवा करना कितना सौभाग्य वाली बात है वो हमको समझ लेना चाहिए। मेरे जो चाचा जी हैं कभी भी मेरे को पसंद नहीं किए कि मैंने भक्ति किया, इतना सारा भक्ति कर रहा हूँ, इस कौन में ज्वाइन कर लिया और सब छोड़ छाड़ दिया, कभी पसंद नहीं किए। जब पहली बार मैं 2018 में गौशाला में आया तो 3-4 महीने के बाद मेरे चाचा जी मेरे को फोन किए थे और पूछे कि कहाँ है तुम। मैं बोला कलकत्ता में हूँ। कलकत्ता में कहाँ है तुम। मैं बोला कि मैं इधर हमारा एक नया मंदिर होने वाला है और गौशाला है, मैं गौशाला में हूँ। ना तुम गौशाला में है। मैं बोला हाँ गौशाला में हूँ। ना तुम गायों का सेवा कर रहा है। मैं बोला हाँ गायों का सेवा कर रहा हूँ। तो वो जो मेरे चाचा जी जो 14 साल मेरा भक्ति का गुणगान कभी भी किए नहीं थे 15 मिनट मेरा गुणगान किए क्योंकि मैं गायों का सेवा कर रहा हूं। ये है एक मामूली सा व्यक्ति भी उनको भी पता है गायों का सेवा
क्योंकि गायों को भगवान गायों को बहुत प्रेम करते हैं और गोमाता गायों का सेवा जो करता है भगवान से बहुत प्रिय हो जाता है, भगवान के बहुत प्रिय हो जाता है। तो इंद्र को पता था, ब्रह्मा जी ने इंद्र को भेजा, इंद्र सुरभि माता के पास गए तो सुरभि पहले, और सुरभि देवी के पीछे पीछे इंद्र छुप छुप के जा रहे थे और सुरभि देवी गए। तो उस समय भगवान क्या कर रहे थे, ये दसवां दिन की बात है, सात दिन चले गए हैं और दसवें दिन जब पूरा सूरज खिल रहा है, कुछ कुछ पेड़ अभी भी गिरे हुए हैं ब्रज में। तो भगवान अपना चरण और अपना श्री कमल स्पर्श करके सारे पेड़ों को पुनः स्थापित कर रहे थे। उसी समय सुरभि देवी पहुंची कृष्ण के पास और कृष्ण सुरभि देवी को दंडवत किए और सुरभि देवी कृष्ण को दंडवत किए और सुरभि देवी बहुत प्रार्थना किए और सुरभि देवी अपने जो दूध होता है उस दूध से कृष्ण का अभिषेक किए और कृष्ण का अभिषेक करने के बाद सुरभि देवी घोषणा किए, ऐलान किए कि हे कृष्ण आप ही हमारे इंद्र हैं, वो हमारे इंद्र नहीं है। और जो सुरभि भगवान कृष्ण का अभिषेक करने के बाद जो अभिषेक महामहा जल था अभिषेक का, उस जल से सुरभि कुंड का आविर्भाव हुआ ब्रज में। तो सुरभि कुंड आविर्भूत हुआ गोवर्धन परिक्रमा मार्ग में। हम जब अनियोर ग्राम के बाद आगे जाके फिर घूम के आएंगे, गोविंद कुंड और सुरभि कुंड ऐसे डायमेट्रिकली अपोजिट हैं, बीच में गोवर्धन है। गोविंद कुंड सुरभि कुंड डायमेट्रिकली अपोजिट हैं और ऐसे अभी हम ऐसे हैं, इधर गोविंद कुंड है इधर सुरभि कुंड है। अभी आप सुरभि कुंड का लीला पहले बता दिए क्योंकि लीला प्रसंग में ये पहले आ गया। अनियोर ग्राम के बाद गोविंद कुंड आता है और गोविंद कुंड के गोवर्धन, गोवर्धन के उस पार सुरभि कुंड। और ये सुरभि कुंड का जो स्थली है गिरिराज महाराज के चरण के पास, इस स्थली को अपराध भंजन स्थली भी बताया जाता है। जैसे ही सुरभि माताजी सुरभि देवी भगवान की अभिषेक किए, तुरंत इंद्र भी भगवान के सामने आ गए और इंद्र प्रार्थना करने लग गए और सुरभि देवी से प्रसन्न होके इंद्र को भगवान क्षमा कर दिए और तुरंत इंद्र ऐरावत को बुलाए और ऐरावत सारे ब्रह्मांड में जितना अच्छे अच्छे तीर्थ स्थान का जल लेके आए और सारे देवता लोग आ गए। सारे देवता लोग अपना सुसज्जित सामग्री ले आए कृष्ण की पूजा के लिए, अभिषेक के लिए, और सारे देवता लोग सारे ब्रह्मांड के सुसज्जित तीर्थ जल से, सुगंधित और सुसज्जित जल से भगवान कृष्ण का अभिषेक किए और वो जो अभिषेक का जल इकट्ठा हुआ उससे गोविंद कुंड का निर्माण हुआ, आविर्भूत हुए। जय श्री श्री सुरभि कुंड गोविंद कुंड की, जय श्री गिरिराज महाराज की। तो ये गोविंद कुंड में आज भी आप जाएंगे बहुत सारे बंदर घूमते रहते हैं और गोविंद कुंड भरने के बाद इंद्र सारे ब्रज में और सारे दुनिया में ऐलान किया कि हे कृष्ण आज से आपका नाम होगा गोविंद। ये जो गोविंद नाम, ये तो नित्य नाम है भगवान का, पर इस धरा में जब भगवान अपना लीला प्रकाशित कर रहे थे तो इस धरा में इंद्र ने पहली बार भगवान को गोविंद नाम दिया, क्योंकि इंद्र जब गायों का शरण लिया तब भगवान ने उनको क्षमा किया। इसलिए इंद्र को ये ज्ञात हुआ कि भगवान गायों को, गोपियों को आनंद देने के लिए, प्रदान करने के लिए इस धरा में आए हैं। इसीलिए गोविंद, गो गोपाल
गोपी गो गोप गोपी आनंद विंदती इति गोविंद। गायों को, गोप बालकों को और गोप ब्रज बालिकाओं को, गोपियों को आनंद देने का जो मूर्तिमान स्वरूप है वो कृष्ण है। इस तरह इंद्र भगवान को बहुत प्रार्थना किए और फिर सारे देवता सुरभि देवी ऐरावत के साथ चले गए। और जब इंद्र चले गए कोलाहल हो रहा था, बहुत पूजा हो रहा था, शंखनाद हो रहा था, अभिषेक जब होता है तो बहुत, और वो भी देवता लोग अभिषेक करते हैं तो गंधर्व लोग गा रहे थे, बहुत आवाज हो रहा था, तो सारे कृष्ण के बच्चे जो सारे जो गोप बालक है दूसरे बच्चे लोग सब आ गए ब्रज में पास में, वो देखे और वो भी देखने लग के चकित हो गए, अरे कान्हा को कैसे पूजा कर रहे हैं ये सब लोग, कौन है ये सब। तो वो सब चले गए और जब चले गए तो बड़े लोग भी आ गए कि वो भी गाय चरा रहे थे, वो सब भी आ गए और वो सब भी चकित हो गए देख के कि अरे ये सब क्या सामान है, ये कहां से आया, ये सब दिव्य सामान है। तो बच्चे लोग बोलने लगे बाबा बाबा, मतलब बाकी अपने उनके पिताजी सब आ गए थे, बाबा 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 हमने देखा कि एक चार सर वाला आदमी था इधर, और एक बोला बाबा बाबा मैंने देखा एक पांच सर वाला भी आदमी था इधर, पांच सर मतलब शिव जी और चार सर मतलब ब्रह्मा जी, बाबा और तो और एक व्यक्ति का सारे शरीर में खाली आंख ही आंख था और वो बहुत रो रहा था, बहुत सबसे ज्यादा वही रो रहा था और वो बार बार दंडवत मार रहा था, बार बार दंडवत मार रहा था और अपना वो जो मुकुट था वो बार बार मेरे हमारे कान्हा के चरण में लगा रहा था। तो ये सब ब्रजवासी लोग, ब्रज जो वृद्ध ब्रज गोपाल, क्या बच्चे लोग इधर उधर बात करते हैं, पर सामान बहुत अच्छा है। तो वो सारे ब्रजवासी लोग उसी देवताओं के सामान से, बचा हुआ सामान से फिर से भगवान का अभिषेक करने लगे और देवता लोग ऊपर से ये सोच रहे हैं कि हम जो अभिषेक कर रहे थे कितना फीका था और ये ब्रजवासी लोग गोपाल लोग जो अभिषेक कर रहे हैं कितना प्रेममय है, कब हमारे हृदय में ये भाव जागृत होगा। सामग्री वही हो सकता है पर हमारा भाव उस सामग्री को, कृष्ण को कितना आनंद देगा वो सामग्री वो बताएगा। हम मैं एक एप्पल भगवान को काट के परिवेशन कर सकता हूं और शिल प्रभुपाद कर सकते हैं पर शिल प्रभुपाद उसी एप्पल से भगवान को जितना आनंद दे सकते हैं श्री निताय दास नहीं दे सकता है, क्योंकि ही भगवान ग्रहण कर सकते। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम सामग्री के पीछे भागे मत। इस दुनिया में हम सामग्री के पीछे भागते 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 हमको ये लगता है कि कृष्ण भी सामग्री के पीछे भाग रहे हैं। कृष्ण को अगर हम 1 करोड़ तो कृष्ण प्रसन्न हो जाएंगे। कृष्ण को अगर अच्छे से मैं बहुत सुसज्जित पूरी सब्जी मीठा श्रीखंड सब बना के दे दूंगा तो कृष्ण प्रसन्न हो जाएंगे, पर कृष्ण सामग्री से प्रसन्न नहीं होते हैं। देवता लोगों का सामग्री कृष्ण को जितना आनंद दिया उससे बहुगुण आनंद ब्रजवासी जब वही सामग्री व्यवहार करके कृष्ण को उपासना किए तो कृष्ण को अतीव आनंद प्रदान हो। तो कृष्ण इज नॉट आफ्टर थिंग्स फ्रॉम अस, कृष्ण इज आफ्टर अवर लविंग डिवोशन। भगवान हमारा भक्तिमय हृदय को ग्रहण करते हैं और देवता लोग ऊपर से देखने लगे कि कब हमारे हृदय में ब्रजवासियों की तरह भक्ति जागृत होगा। हमको तो भगवान का प्रार्थना करने के लिए भाव जागृत नहीं होता है,
हम किसी तरह हमारा माला खत्म कर लेते हैं, क्योंकि हम सोचते हैं मैं 16 माला भगवान को दूंगा, पर भगवान 16 माला से, 32 माला से, 64 माला से प्रसन्न नहीं होते हैं। भगवान उस माला को हम कितना प्रेम से भगवान का शरणागत होके, कितना भाव से भगवान को प्रसन्न करने के लिए करते हैं, उससे भगवान प्रसन्न होते हैं। तो सामग्री वही है पर भाव का अंतर है। तो जब सारे देवता लोग चले गए, ब्रजवासी लोग, सारा ये सामग्री, पूजा सामग्री, उपासना किए, सारे ब्रजवासी लोग, नंद बालक, सारे देवता लोग ऊपर से चित्कार करने लग गए, गोविंद जी की। और सारे ब्रजवासी तब से उस जगह का नाम रख दिए गोविंद कुंड, क्योंकि उस समय वो सुने कि गोविंद जी की जय, गोविंद कुंड। तो इस तरह गोविंद कुंड और सुरभि कुंड इस भौम वृंदावन में जागृत हुए, और स्पेशली विशेष रूप से सुरभि कुंड अपराध भंजन स्थली है। सुरभि कुंड में हम जितने अपराध किए हैं, वैष्णवों का अपराध किए हैं, कृष्ण का अपराध किए हैं, नाम का अपराध किए हैं, सुरभि कुंड में जाके अगर हम प्रार्थना करेंगे तो सारे अपराध निवारण हो जाएगा, सारा अपराध क्षमा हो जाएगा। हम कितने वैष्णव अपराध करते हैं दिन में, कितना नाम अपराध करते हैं, सेवा अपराध करते हैं, भगवान को सही से सम्मान नहीं करते हैं, वैष्णव को सही से सम्मान नहीं करते हैं, वैष्णव का बात नहीं मानते हैं, सेवा में कितना अपराध करते हैं। पर आज हम सुरभि कुंड के पास पहुंचे हैं गिरिराज महाराज का परिक्रमा करते हुए, अगर सुरभि देवी से प्रार्थना करते हुए सुरभि कुंड में अगर हम सारे अपराधों का माफ होने का प्रार्थना करेंगे तो जरूर भगवान और सुरभि देवी प्रसन्न होके हमको सारे अपराधों से क्षमा प्राप्त कर ले। और ये सारा अपराध हमारे हृदय में है, इसीलिए हम भगवान का नाम सही से ले नहीं पाते हैं। हम तो कितना कोशिश कर रहे हैं, हरे कृष्णा बहुत जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के कर रहे हैं, पर क्योंकि हृदय में अपराध है इसीलिए हमारा नाम अच्छे से निकल नहीं रहा है। हम नाम जप के समय सो जा रहे हैं, भागवत कथा के समय पे सो जा रहे हैं, भगवान के प्रति हमारा रुचि नहीं है, भौतिक वस्तुओं के प्रति बहुत रुचि है, क्योंकि हमारे हृदय में अपराध है। काम हमको बसीभूत करके रखा है क्योंकि हमारे हृदय में अपराध है। क्रोध हमको बसीभूत करके रखा है क्योंकि हमने भगवान और वैष्णव का अपराध किया है। अहंकार हमको बसीभूत करके रखा है क्योंकि हमने भगवान और वैष्णव का अपराध किया है। तो ये सुरभि कुंड, ये अपराध भंजन स्थली का ये महत्व है कि जो कोई हृदय पूर्वक इस स्थली में पहुंच के प्रार्थना करे उनका सारा अपराध क्षमा हो जाए। तो मेरा ये अनुरोध, विनम्र अनुरोध है, विनती है कि हम सब एक अतीव सुंदर गाना गा के अपने सारे अपराधों का क्षमा वैष्णवों से, भगवान से मांगेंगे। नरोत्तम दास ठाकुर ये सुंदर सा गाना लिखे हैं, इस गाना को गा के हम आज की गोवर्धन परिक्रमा अणियोर और गोविंद कुंड और सुरभि कुंड का लीला समाप्त करेंगे और कल फिर से शुभारंभ करेंगे। तो हम पवन प्रभु का अनुरोध करेंगे ये गाना ग्रुप में डाल दें। ये गाना नरोत्तम दास ठाकुर ने लिखा है, और जब हम वैष्णवों का अपराध करते हैं, वैष्णवों का अपराध हम जब करते हैं, अपराधा इति अपराध, अप मतलब दूर चला जाना, राधा मतलब राधा रानी का कृपा। हम जब गिरिराज महाराज की परिक्रमा चालू किए तो बताए कि श्रीमती राधा रानी का कृपा के बिना हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं, श्रीमती राधा रानी की कृपा से ही हम भक्ति कर सकते हैं, और श्रीमती राधा रानी का कृपा हमारे हृदय से, हमारे जीवन से, हमारे सारे
चीजों से, भक्ति के अंग से चला जाता है जब हम अपराध करते हैं, वैष्णव का अपराध करते हैं। हे पारो करुणा करो, वैष्णव को पावन तुम्हारे हो ना, पतित पावन जहार निकटे केले पाप दूरे जाए, मन दयाल प्रभु हे मन दयाल प्रभु केवा को थापा, गंगार पार सहले पाश्चात्य पाव, दर्शने पवित्र कर हरिस्थाने अपराधे तारे हरि ना, तुम स्थाने अपराधे नहि तुमस्थाने अपराधे परित्रा।
हृदये सदा गोविंदा विश्राम। गोविंद विश्राम, गोविंद का हे ना मोरा वैष्णव पारा, जन्मे करी आशा चरणे राधुली, प्रति जन्मे करी आशा चरणे राधुले, नरतामे कर दया अपनार बो, पतिता पावन तुमा बिना के हो वैष्णव ठाकुर, वैष्णव ठाकुर जय वैष्णव ठाकुर, जय आचार्य ठाकुर, आचार्य ठाकुर, आचार्य ठाकुर जय आचार्य ठाकुर, राधा गोविंद श्री राधे, राधा गोविंद
राधे। जय गिरि गोवर्धन, गिरि गोवर्धन, गिरि गोवर्धन, जय गिरि गोवर्धन। जय गिरिराज महाराज के, जय श्रील प्रभुपाद के, जय श्री श्री वृंदावन धाम के, गिरिराज महाराज परिक्रमा के। प्रधानमंत्री कृत लॉकडाउन महामहोत्सव के निताई गौर प्रेमानंदे।